नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube चैनल घरेलू नुस्खा पर। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। आज हम लोग बात करेंगे सूखी खांसी के बारे में। अगर आप भी सूखी खांसी से परेशान रहते हैं तो आइए इसके बारे में एक घरेलू नुस्खों के बारे में जानते हैं। इसके लिए हमें घी या सरसों का तेल जो भी उपलब्ध हो उसे 1 चम्मच लेना है और गोलकी, घर में जो हम लोग काली मिर्च और जिसे गोलकी भी कहा जाता है वो 5 से 6 दाने लेने हैं और उसको अच्छी तरह से पीस लें और उसको 1 चम्मच सरसों का तेल या घी जो भी उपलब्ध हो उसमें डालकर थोड़ी गर्म करें और हल्का ठंडा होने के उपरांत उसे गरम गरम ही पी लें। इससे आपको खांसी में तुरंत आराम मिल जाएगा, चाहे वो कितना ही पुराना खांसी क्यों ना हो। एक बार आजमा कर ज़रूर देखें, 100% प्रभावी होगा। धन्यवाद।